करना। वेरी गुड। 2 3 4। अरे वेरी गुड। थोड़ा बैठ के बात करते हैं। देख, मैंने तुमको पहले ही कह दिया है, तू मेरे कमरे में बिल्ली ला सकता है, लेकिन उसके बदले में मेरा एक काम करना पड़ेगा। वो बगल वाली भाभी है ना, भाभी, वो जब सोई रहेगी तो उसके कमरे में जाना। अबे पहले पूरी बात तो सुन यार। भाभी को किस करके मेरे गाल पर आकर किस करना है।